अब तो उसकी शादी हो चुकी है, क्या करेगा तू उससे मिलके? उसकी आवाज सुनना चाहता हूँ यार, आखिरी बार। मेरे कान तरस रहे हैं उसकी आवाज सुन। अरे भैया, इस लड़के को जानते हो क्या? हाँ, ये नीला वाला घर इसी का है। भैया वैसे ये लड़का करता क्या है? सरकारी नौकरी है इसकी। ये बाजू वाली स्कूल में चपड़ासी है ये। ठीक है भैया। भाई लगता है तेरी मोहब्बत घर के बाहर आ रही है। जान से मार दूंगा मैं इसे।